जज, तुम्हारा जुर्म साबित हो चुका है, कल तुम्हें फांसी पे चढ़ाया जाएगा। बढ़िया, वो तो ठीक है, लेकिन उतारा कब जाएगा? दुकान भी तो खोलनी है। एक दामाद अपने ससुराल लखनऊ गया। सास ने पूछा, बैंगन शरीफ पका लूं या भिंडी मुबारक या पालक पाक खाना पसंद करेंगे? दामाद बोला, मैं बेरोजगार बेआबरू बंदा हूँ, इन मुकद्दर और अजीब सब्जियों के नाम भी लेने के काबिल कहाँ। आप ऐसा करें, कोई बेगैरत आवारा सा मुर्गा पका ले। औरतें शादी के बाद गहने पहनती है ताकि लोगों को लगे कि वो शादीशुदा है। आदमियों का क्या है, थोबड़े से ही पता चल जाता है। एक छोरा एक छोरी को प्रपोज करते हुए, आई लव यू। छोरी, तमीज से बात करो। छोरा, ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ ध्वज मंगलम पुंडरी काक्षाय। विद ड्यू रिस्पेक्ट आई बेग टू से दैट आई लव यू। देवी जी, ऑफर ग्रहण करें स्वाहा। और जब तक गाल पर चटाक। छोरा गाल चलाते हुए, ये क्या है? लड़की बोली, पूर्णाहुति के बाद नारियल फूटा है पगले। ज्यादा समझदारी वाली बातें भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि लोग बेवजह बूढ़ा समझ लेते हैं। भारत वह अकेला देश है जहाँ कॉल काटकर दोबारा करने से आवाज साफ सुनाई देती है। सोनू, इंस्पेक्टर साहब मेरी मदद कीजिए, कोई मुझे धमकी भरे कॉल कर रहा है। इंस्पेक्टर साहब, कौन है वो? सोनू, मेरी गर्लफ्रेंड का पति। पड़ोसी, यार तेरे घर से रोज हंसी की आवाज आती है, इस खुशहाल जिंदगी का राज क्या है? आदमी, मेरी बीवी मुझे जूतों से मारती है, लग जाए तो वो हंसती है, ना लगे तो मैं हंसता हूँ। भगवान की कृपा है, हंसी खुशी जिंदगी गुजर रही है। विवाह 2025, पंडित साए बाराती ऑनलाइन आए, दूल्हे को ऑनलाइन बुलाए, दुल्हन को ऑनलाइन बुलाए, सब ऑनलाइन आने पर पंडित, दूल्हा दुल्हन से, क्या आप दोनों अपना स्टेटस सिंगल से मैरिड करने को तैयार है? दूल्हा दुल्हन, हाँ। पंडित, चलिए सब ग्रुप मेंबर्स फ्लावर स्माइली डालिए। विवाह संपन्न हुआ। पंडित, कल्याण हो। अब दक्षिणा स्वरूप 4G का 6 महीने का रिचार्ज देने की कृपया करें। पति ने नई कार खरीदी और सोचा कि बीबी को सरप्राइज दिया जाए। घर में पहुंचते ही बीबी को जोर से आवाज देते हुए बोला, डार्लिंग, तुम्हारा इतने सालों का सपना आज पूरा हो गया। बीबी दौड़ती हुई रसोई घर से बाहर आई और चिल्लाई, हाय हाय, सासू माँ को क्या हो गया? सुबह तो अच्छी खासी थी। मोबाइल आने से एक अच्छा काम तो हुआ। जब इंसान फ्री होता है तो मोबाइल चला लेता है। पहले तो नाक में उंगली डाल डालकर नाक की ऐसी तैसी कर देता था। हस्बैंड ने ऑफिस बैठे बैठे फेसबुक पे पोस्ट किया, पक्षी बन के उड़ता फिरूं मस्त गगन में। तभी वाइफ का कमेंट आया, धरती छूते ही धनिया ले आना अपने भवन में, वरना एक भी बाल बचने न दूंगी तुम्हारे चमन में।